ऑल इंडिया तंजीम तनज़ीमय इस्लाम के कौमी जनरल सेक्रेटरी मारूफ कलमकार मौलाना शहाबुद्दीन रजवी ने सोशल मीडिया पर इस्लाम के नाम पर गलत तालीम और इंतहा पसंदी को शय देने वाली तंजीमों से इस्तना करने की पुरजोर अपील किया उन्होंने पापुलर फ्रंट ऑफ इंडिया और उसकी सियासी शाख सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ इंडिया की मजम्मत करते हुए कहा कि ये लोग इस्लाम के नाम पर नौजवानों में गुमराही फैला रहे हैं इसके साथ उन्होंने उन तमाम सूफियों की मजम्मत की जो ऐसी तंजीमों की हिमायत कर रहे हैं और उनसे सूफियत के ख़िलाफ़ कोई भी अमल ना करने का मुतालबा किया एक ज़िम्मेदार होने के नाते मेरी तमाम लोगों से गुज़ारिश है कि इस बात पर ध्यान दें कि इस्लाम अमन शांति का मज़हब है और इस्लामी मराक़ हिंदुस्तान में दरगाहें और ख़ानें हैं इन दरगाहों और ख़ानों से हमेशा अमन शांति का पैगाम प्यार मोहब्बत अख़वत और भाईचारगी का पैगाम दिया गया मगर आज कल देखा यह जा रहा है कि हमारे मुल्क अज़ीज़ हिंदुस्तान में कुछ ऐसे कट्टरवादी संगठन एक्टिव हो गए हैं जो नई नस्ल के जहन व मिजाज को ख़राब कर रहे हैं गुमराह कर रहे हैं उनमें ख़ास तौर पर पी एफ आई और एस डी पी आई है ये दोनों कट्टरपंथी संगठन मुस्लिम नौजवानों को गुमराह करने पर लगे हुए हैं सोशल एक्टिविटीज़ के ज़रिए सोशल साइटों पे ऐसे ऐसी चीज़ें अपलोड कर रहे हैं जो नौजवान नस्ल हमारी पढ़ करके गुमराह हो रही है और कट्टरपंथी की तरफ अपने जहन और फिक्र को बनाने पर लगी हुई है तो मेरी तमाम अहल अक़ीदत और हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों से मेरी यही अपील है कि अपनी नौजवान नस्ल को ऐसे संगठनों से, से होशियार रखें जो कट्टरपंथियत और आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं और ऐसी साइट्स को न देखें और इसके मेंबर न बने ताकि हमारी नस्ल जो सूफीज़्म विचारधारा पर आधारित है वो उसकी परंपरा और उसकी रिवायतें बाकी रहें क्योंकि ये संगठन सूफ़ी विचारधारा के खिलाफ हैं और कट्टरपंथियत को बढ़ावा दे रहे हैं हमारा मुल्क सूफ़ी संतों की सरजमीन है और इस सूफ़ी संतों की सरज़मीन पर कभी भी कट्टरपंथियत या आतंकवादियत का बढ़ावा नहीं हो सकता यहाँ पर हिंदू मुसलमान सब लोग मिलजुल कर रहते हैं और ख़ास बात यह कि दरगाह अजमेर शरीफ के गदी नशीन शाह नसीरुद्दीन चिश्ती साहब ने जो बयान दिया है उस बयान की हम हिमायत करते हैं और समर्थन करते हैं